नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आखिर क्यों भारतीय ट्रेनें इतनी धीमी हैं। तो इसके 6 मुख्य कारण हैं। नंबर 1, अधिकांश ट्रेनों का अपनी अधिकतम रफ्तार से नहीं चलना। नंबर 2, बहुत सारी ट्रेनें और कम ट्रैक। नंबर 3, कमजोर इंफ्रास्ट्रक्चर। नंबर 4, ट्रेनों की डिजाइन। नंबर 5, रफ्तार पर प्रतिबंध। और नंबर 6, टाइम टेबल निर्धारण के अलग तरीके। तो ये दी कुछ रीजंस जिनकी वजह से भारतीय ट्रेनें इतनी धीमी हैं। धन्यवाद, और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी रोचक और ज्ञानवर्धक वीडियोस देख सकें और यात्रा का आनंद लें।